तो लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। गुड मॉर्निंग। तो आज जा रहे हैं हम वाटरफॉल देखने। पहाड़ को चीरते हुए जाएंगे, जमीन को फाड़ते हुए जाएंगे, लेकिन जाएंगे जरूर। ठीक है, तो चलिए। If you wanna go, I'm down. Darling, we'll make the biggest thing. तो गाइस आ गए हैं सिमलीगुड़ा। ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद निकलेंगे। ठीक है, तो चलो। हो गया ब्रेकफास्ट कंप्लीट, तो जा रहे हैं हम अभी। तो गाइस हम आए हैं एक मस्त प्लेस में, देख लीजिए थोड़ा नज़ारा। ठीक है,
क्या ही एरिया भाई, मजेदार। देखो देखो, आप भी देखो। वो देखो पानी आ रहा है। क्या ही व्यू है भाई, खतरनाक। मेरा ब्लॉग बनाने का एक ही मकसद था, वो कि घूमना, आपको दिखाना हमारे एरिया में कितने सारे घूमने वाला प्लेस है। ठीक है, तो देखो भाई, देखो नज़ारे देखो। उधर से देखो पानी आ रहा है, ऐसे ऐसे आके से जा रहे हैं उधर। बहुत सी है भाई। पहाड़ देखो, पहाड़ कितना ऊंचा है। ओ भाई, वो टॉप देखो कितना बड़ा है भाई। भाई क्या व्यू है भाई, लेकिन बहुत पत्थर है भाई इधर। देखो कितना पत्थर। ये देखो, ओ भाई साहब, जो मज़ा आ रहा है ना भाई, इधर आप आके ही पता चलेगा। वैसे जा रहे हैं पत्थर में चढ़ते चढ़ते। शूज निकाल के आना भाई, जो भी आएगा इधर। ठीक है, तो भाई हम जा रहे हैं इधर से, लेकिन जाने का मन थोड़ा भी नहीं हो रहा भाई। क्या करें, जाना पड़ेगा, नहीं तो लेट हो जाएंगे ना। क्या भाई वे भाई, इधर मस्त, मतलब मस्त। ठीक है, आप भी आओ इधर। इसका नाम है दुधारी वाटरफॉल। ठीक है, पूरा एडवेंचर वाला रोड देखो। पाइन फॉरेस्ट में है, मस्त है भाई, व्यू मस्त है। देखो तुम, पेड़ ही पेड़ भाई।
तो भाई आज का प्लान ऐसा ही था, तो अभी घर जाएंगे, रेस्ट लेंगे। तो भाई इस व्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। बाय बाय, टेक केयर, लव यू।